आप सभी को सादर नमस्कार। मैं डॉक्टर किरण रावत आप सभी का अपने आरोग्य किरण के इस यूट्यूब चैनल में स्वागत करती हूं। मैं आशा करती हूं आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और आनंद में अपना जीवन जी रहे होंगे। और आप सभी से प्रार्थना है कि आप अपने स्वास्थ्य के प्रति जागरूक रहें और लोगों को जागरूकता फैलाएं। जैसे कि आप सभी अब जानते ही हैं कि उपवास की जर्नी हमारी चल रही है और आज उपवास का मेरा 11th डे हो गया है और डेट है आज 19 सितंबर और फाइनली 11th डे भी मेरा कंप्लीट हो गया है। कल जो मेरे गले में चोक था वो आज काफी ज्यादा बढ़ गया है, बहुत मुझे खांसी हुई है जिसकी वजह से मुझे रिब्स में पेन है, स्टमक में काफी पेन हो रहा है अभी इस टाइम पे और बैक में भी पेन है क्योंकि आज मुझे फीवर भी था और नॉट वेल। आज मैं अच्छा फील नहीं कर रही हूँ बट डेफिनेटली मैं इसे गुड सिम्टम के रूप में लूंगी कि मेरी बॉडी से डिटॉक्सिफिकेशन चाहे वो कैसे भी हो रहा है वो बहुत अच्छे से हो रहा है। ये जर्नी अभी हमारा 0 से फर्स्ट डे से लेके 10th डे तक जैसे भी मैंने अभी तक शेड्यूल किया था, अभी मेरी जर्नी सेम वही है, एज इट इज है। उसमें अभी कोई चेंजेस नहीं है। सुबह मॉर्निंग में मेरा एनिमा है, उसके बाद कंप्लीट मेरा रेस्ट है। एक टाइम पेट में ठंडी गर्म की मैं सिकाई कर रही हूँ पानी की और उसके बाद शाम को भी मैं इसमें ठंडे गर्म पानी की सिकाई कर रही हूँ और बीच में लेमन एंड हनी वाटर मैं ले रही हूँ। और लास्ट 2 डेज से जैसे कि आपको पता था मैं भीग भी गई थी और कल भी गले में चोक हो रहा था और थोड़ा सा बात नहीं हो पा रही थी, तो आज भी थोड़ा सा वही प्रॉब्लम है। तो नहीं आज मैं कंफर्टेबल उतना नहीं हूँ आप लोगों से बात करने के लिए, उससे मैं आपके लिए माफी चाहूंगी बट कोशिश करूंगी कि आज की जो भी मेरा शेड्यूल रहा वो मैं आपको बता पाऊं और जो भी डिटेल रही वो मैं आपको बता पाऊं। आज 11th डे था, मुझे फीवर तो था ही, साथ में बहुत खांसी हुई, वॉमिटिंग बहुत हुई और शेड्यूल मॉर्निंग से जो था वो एज इट इज चल रहा था। अभी आज नाइट में क्योंकि बहुत ज्यादा आज मेरे को वॉमिटिंग कफ वगैरह हुआ है तो अभी मैं नाइट में मतलब अभी 9 o'clock हो रहे हैं तो बस ये वीडियो के बाद मैं कुंजल क्रिया करूंगी। आफ्टर कुंजल क्रिया मैं शहद के साथ कुछ इंग्रेडिएंट होते हैं हमारे इस कफ के लिए वो मैं लूंगी और नेक्स्ट डे यानी कल सुबह 12 जो 12th डे है हमारा उसमें फिर डिसाइड करेंगे कि आगे की जर्नी मेरी कैसी रहेगी क्योंकि मैं ये जर्नी अभी 11 to 15th डे तक अभी एज इट इज वैसे ही करने वाली हूँ जैसे कि मैंने अभी तक 10th डे तक करी है। इसमें किसी भी तरीके के कोई चेंजेस नहीं होने वाले हैं। यानी मैं अभी फ्रूट जूस में नहीं आ रही हूँ, मैं लेमन वाटर और कोकोनट वाटर में ही रहूंगी और अभी ये जर्नी 15th डे तक ऐसे ही रहने वाली है। और आई विश कि ये जर्नी जो मैंने सोची थी 21 डेज की ये मैं कंप्लीट कर पाऊं और 21 डेज तक मैं कंप्लीट लेमन एंड हनी एंड कोकोनट वाटर पे रह पाऊं। तो लेट्स होप सो बेस्ट कि ये सारा कुछ बहुत अच्छे से हो जाए एंड आई विश कि डेफिनेटली मेरे 21 डेज कंप्लीट हो जाए जैसे कि मैं चाहती थी। तो आज का दिन ओवरऑल मेरे हिसाब से नॉट गुड क्योंकि बहुत चीजें आज मैंने फेस करी। अभी भी बॉडी में इतनी क्षमता नहीं है कि आपसे मैं ज्यादा देर बात कर पाऊं बट जितना भी मुझे समय मिला मैं आपसे रूबरू हुई हूँ। बहुत मुश्किल से समय निकाला मैंने, आज बिल्कुल हिम्मत नहीं थी कि आपसे बात हो पाए बट मैंने कहा कि छोटा ही सही बट आज आपसे शेयर करना बहुत जरूरी है क्योंकि एक कमिटमेंट आपसे हो चुकी है कि मैं पर डे का आपको कुछ ना कुछ इसमें कुछ ना कुछ हमारा इसमें जर्नी रहेगी। तो मैं आपको आज के लिए जो मेरा विशेष इसमें है उपवास को लेकर वो यही है कि प्लीज कृपा करके खुद से किसी भी तरीके की लॉन्ग या कोई भी टफ उपवास चिकित्सा ना करें क्योंकि उसमें क्या होता है कि आई डोंट नो आप लोग घर पे किस तरह उपवास चिकित्सा करेंगे, कैसे करेंगे और मान लीजिए उसमें आपको कोई भी साइड इफेक्ट होता है या कोई भी उभाड़ आते हैं तो वो आपको ऐसा लगेगा कि मुझे इस चीज का साइड इफेक्ट हुआ, जबकि वो साइड इफेक्ट ना होके वो आपके ऐसे सिम्टम्स होते हैं कि बॉडी टॉक्सिन्स को बाहर निकाल रही होती है। बट जिनको नहीं पता, नॉलेज नहीं होती है, वो लोग सोचते हैं कि
ये मुझे परेशानी हो रही है, तो वो हैंडल नहीं कर पाते उन चीजों को। तो आप जो भी चिकित्सा लें उपवास की, वो अंडर ऑब्जर्वेशन में लें। देखो, चिकित्सा मैं अभी ले रही हूँ, बट देखिए मैं एनीमा भी ले रही हूँ। जब मुझे नींद हो रही है तो मैं जैसे आज कुंजल क्रिया लूंगी, और साथ में जैसे जैसे इश्यूज आते हैं उस हिसाब से हमें आगे पेशेंट को देखना पड़ता है। तो वो हर एक पेशेंट का अलग अलग होता है। हम हर एक पेशेंट में एक ही चीज अप्लाई नहीं कर सकते हैं, तो उस चीज को बिल्कुल ध्यान में रखना है। तो इसलिए आप इस तरीके की चिकित्सा बिल्कुल अकेले में ना करें। और जैसे मट्ठा कल्प होता है, उसमें तो बहुत ज्यादा ही अधिक उभाड़ आते हैं, तो उसमें यानी बहुत अधिक ज्यादा सिम्टम्स इस तरीके से बाहर निकल के आते हैं, तो उसमें कंडीशन कई बार बहुत सीरियस भी हो जाती है पेशेंट्स की, तो वो तो बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। तो आप अगर कुछ करना चाहते हैं तो आप वीक में 1 डे का स्किप कर सकते हैं अपना नमक और चीनी को। उसके बाद आप अपनी फ्रूट डाइट को कर सकते हैं, वेजिटेबल डाइट को कर सकते हैं। नहीं तो अगर आप चाहते हैं कि आप आहार चिकित्सा से करें, तो मैं अब जब मेरा ये पूरा शेड्यूल ओवर हो जाएगा ये चिकित्सा का जर्नी का, तो मैं उसके बाद डेफिनेटली आपके लिए आहार चिकित्सा पे एक वीडियो बनाऊंगी, क्योंकि मुझे किसी की रिक्वेस्ट आई है कि आप आहार चिकित्सा पे एक वीडियो बनाएं। तो मैं डेफिनेटली पूरी कोशिश करूंगी कि मैं आहार चिकित्सा में एक वीडियो बनाऊं और आप तक वो वीडियो पहुंचे और उसमें मैं ज्यादा से ज्यादा नॉलेज आपको दे पाऊं। तो बस यही था आज का शेड्यूल। आज कुछ खास नहीं किया, आज मैंने कोई काम नहीं किया, घर का हाउस होल्ड भी मैंने ज्यादा नहीं किया, साफ सफाई किया, दैट्स इट। बाकी आज मैंने कोई काम नहीं किया, नो कुकिंग, क्योंकि मैं इस हालत में नहीं थी। तो बाकी आज कुछ नहीं हुआ, मैंने कम्प्लीटली रेस्ट ही किया है, क्योंकि तो ओवरऑल आज का दिन भी निकल गया और बहुत अच्छे से निकला है, क्योंकि इसको मैं अच्छा ही बोलूंगी अब, क्योंकि जितनी भी परेशानियां मुझे हुई हैं या जो भी मुझे हुआ, तो वो मैं उसको पॉजिटिव ही लूंगी, मैं उसको नेगेटिव बिल्कुल नहीं लूंगी। तो आज का मेरा 11th डे भी कंप्लीट हो गया है, एंड थैंक यू सो मच कि आप लोग मेरा सपोर्ट कर रहे हैं और इस जर्नी में मेरे साथ हैं और मुझे मोटिवेट कर रहे हैं। तो थैंक यू सो मच आप सभी को। और मैं आपसे यहीं आज्ञा चाहूंगी, और मैं आगे उम्मीद करूंगी कि मैं आपके लिए और भी अच्छे वीडियोस बना पाऊं। आपके कमेंट्स, शेयर और लाइक्स की बहुत रिक्वायरमेंट है कि लोगों तक ये चीजें पहुंच पाए। साथ में अगर आपके कोई सुझाव हैं तो कृपया आप हमें दे सकते हैं, और अगर आप हमसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो आप हमसे कंसल्ट भी कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। हम आपसे फिर से मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए आप सभी अपना ध्यान रखिए, आप सभी स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और मंगलमय रहिए। हरे कृष्ण गोविंद।